नदी पे सब भी हो रहा है अभी। Few moments later. Few moments later. The next morning. हेलो फ्रेंड्स, के ब्लॉग का यूट्यूब चैनल में आप सभी को स्वागत करती है। लेकिन आज पास टाइम मोटो ब्लॉग बनाने के लिए जा रहा हूँ भाई लोग। ट्रैक्टर एक जगह में निकलता हूँ। आज मेरा ट्रैक्टर को काम में लगा दिया मैंने। आज चले चलते देखते हैं। तो भाई लोग मोटो ब्लॉग करके निकल जाने वाला है आज। इसको चाहिए मेरे को तेल लेके जाना है वहाँ पे। चलते हैं भाई लोग। ओह शिट। चलिए ठीक है। तो भाई लोग चलिए उधर में आवाज आया कि नहीं आया कुछ पता नहीं। तो भाई लोग देखते हैं शूट कैसा होता है। फर्स्ट टाइम मोटो ब्लॉग बनाओ, लेकिन होता है एक ही नहीं। देखते रहना भाई लोग। नया लोकेशन पहुंच गया अभी। 5 मिनट निकल जाने वाला है नया लोकेशन। मेरा ट्रैक्टर वहाँ पे लगा दिया काम में। इसे लेके जा रहा हूँ भाई, देखते रहना। 220 लिया था मैंने, ये है लेकिन मैं वीडियो नहीं बनाया। मोटो ब्लॉग में चलते दोस्त मिल गया मेरा, आ गया। फिर दूसरा लोकेशन में निकल जाएगा, मैं दूसरा लोकेशन में निकल जाने वाला। चलिए चलते। और उसको अच्छा नहीं आया था। तो नया लोकेशन मिलने वाला है भाई लोग। गाँव का पीस आ रहा है अभी। ट्रैक्टर तो काम चल रहा है अभी। क्या है बोलो। फर्स्ट टाइम मोटो ब्लॉग बनाने से बहुत अच्छा लगा, लेकिन हाउस अच्छा नहीं आया था। लोग फाइनली वहाँ पे काम चल रहा है। जेसीबी है वो वहाँ पे लेके गया। वो उधर जाएगा तो उधर मिल जाएगा। वो रास्ता का काम हो रहा है अभी। तो भाई लोग देखते रहे ना, मैं वहाँ पे जा रहा हूँ। जेसीबी का पास तेल डालना है मेरा गाड़ी से, वो भी रास्ता है। भाई लोग फाइनली A few moments. तेल डाल दिया मैंने, हो गया अभी। लेकिन क्या होता है क्या नहीं होता है, थोड़ा बाद में निकल जाने वाले घर में, क्या ही बोलो। और घर में मिस्त्री लगा हुआ है भाई लोग। फिर निकल जाने वाला है बाद में। मोटो ब्लॉग बना के निकल जाने वाला है। तो भाई लोग फाइनली क्या है बोलो। तो मैं ऑनलाइन किया था, कल आया था। लेकिन ये माइक्रो है, लेकिन आवाज़ पूरा का पूरा अच्छा नहीं आया था, इसलिए सॉरी यार भाई लोग। मेरा मोटो ब्लॉग कैसा हुआ था मैं कुछ पता नहीं। क्या है बोलो, मैं कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन आज फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ मोटो ब्लॉग भाई लोग। चलते फिर फाइनली हो गया रेडी। ये माइक्रो से कनेक्ट कर लिया, लेकिन वहाँ पे लगाना है। चलते वो भी काम चल रहा है मेरा। तो पहले चलिए, वहाँ पे काम चल रहा है मेरा। वहाँ पे जिसपे वहाँ पे आगे गया। तो पहले चलिए चलते हैं आज क्या होता है मोटो ब्लॉग। आले हो गया भाई लोग। आज फर्स्ट टाइम आया था मोटो ब्लॉग बना के। निकल गया गाड़ी, देखो रास्ता उधर निकल जाना है। चलिए नदी के पास काम कर रहे हैं अभी।
Oh, sad. इधर नहीं जाना, इधर लेना है। Oh, sad. रुको यार। जेसीबी वो लेके आया था, लीड बनाने के लिए आया था, ट्रैक्टर के लिए रास्ता बनाने के लिए आया था। वैसे चलिए चलते हैं, निकाल जाने वाला है। ओ भाई लोग, वो तो बहुत धुला है यार। तो भाई लोग थोड़ा स्पीड देना है, स्पीड लिमिट तो थोड़ा बढ़ाना है भाई, थोड़ा स्पीड निकल रहा हूँ भाई। ये नजारा कुछ रहो भाई लोग। तो भाई लोग रेडी, चले चलते हैं। देना है तो देखते हैं, थोड़ा स्पीड देना है। सूरत नजारा देखो यार। शिट। तो भाई लोग कैसा लगा यार? वो पे रास्ता खराब है इसलिए वो पे रखा है, लेकिन क्या है बोलो, आवाज अच्छा से नहीं आता है मोटो ब्लॉग बनाने से, लेकिन माइक्रोफोन अच्छा नहीं है। ये मोटो ब्लॉग तो अच्छा नहीं होता है, लेकिन नेक्स्ट बनाने वाला है, आने वाला है भाई लोग, बहुत अच्छा अच्छा आने वाला है। अभी देखते हैं, चले चलते हैं। A few moments.